कंप्लीट पीसी बिल्ड मात्र 24,990 में होने वाला है, जिसमें आप गेमिंग, एडिटिंग, ट्रेडिंग, ग्राफिक डिजाइनिंग, वेबसाइट डेवलपमेंट, कोडिंग, ट्रेडिंग जैसे काम इजीली कर सकते हैं। इस पीसी में हमने सारा पार्ट्स ब्रांडेड प्रीमियम कंपनी की रखी है, जो कि फ्यूचर प्रूफ है। फ्यूचर में किसी भी तरह का अपग्रेडेशन कर रहा हूँ तो इस पीसी में इजीली कर सकते हैं। अगर आप भी ये पीसी बिल्ड कराना चाहते हैं तो हमारे स्टोर का नाम है एनसीएल कंप्यूटर, जो कि रांची झारखंड में है। स्टोर का सारा एड्रेस और डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहां से डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप ये वीडियो कहीं बाहर से देख रहे हैं तो इस पीसी का परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहां से डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हैं। बात करें इस पीसी की सर्विस और वारंटी की, तो ऑलमोस्ट सारे पार्ट्स के बारे में मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। सभी में कितना गारंटी वारंटी है वो भी डिटेल में बता दिया है। हम जो आपको जीएसटी बिल प्रोवाइड करते हैं, उस बिल के माध्यम से आप पैन इंडिया कहीं से भी इसके ऑफिशियल सर्विस सेंटर से वारंटी क्लेम कर सकते हैं।